अम्मारा। ये मामा क्या है, मेरी बेटी हंसती रहती है हमेशा। ये लो तुम्हारे लिए। थैंक्स है मामा स्लाइम देने के लिए। फिर जल्दी से मैं इन दोनों का मिक्स करती हूँ। पहले बंद को करती मैं। अरे खुदा वाओ मम्मा इतने अच्छे अच्छे स्लाइम। चलो अब जल्दी से इसे लाती हूँ। मम्मा आप बात अच्छी है। ओ वाओ दोस्तों, मैं जो मम्मा को कहती हूँ ना वो ही मुझे दिलाती है। थैंक यू मम्मा। ये चपटा हुआ चपटा, भागा भागा भागा।